अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं तो अजमल शाह तो तुम वेखते पे अजमल टीवी हासिलपुर। जनाब भाई से अच्छे बच्चे जनाब लेके आए माशाल्लाह, बहुत ही प्यारे जनाब, A+ क्वालिटी दे और बिल्कुल मुनासिब रेट च। जनाब भाई तसल्ली ना चेक करा देना जनाब। पहले नंबर से बच्चा माशाल्लाह चेक करो, खट्टा मक्खी जी माशाल्लाह नकोड़े फेस च, बहुत ही माशाल्लाह कमाल की चीज़ है जनाब। उम्र है जनाब 4.5 तो 5 महीने, 4.5 महीने बल्कि वो उम्र है जनाब। तो बहुत ही माशाल्लाह प्यारी चीज़ है। अगर ब्रीडिंग से पास हो इंशाल्लाह बहुत ही प्यारी चीज़ बन सी। अब ऐसे शौक से पालो जनाब, वो ऐसे भी बेस्ट है बिल्कुल जनाब। यदि माशाल्लाह पशम चेक कर लो, पूछल भी माशाल्लाह मोटा और लंबे पूछल और बिल्कुल बरीक पशम माशाल्लाह। ते नकोड़े फेस है माशाल्लाह जनाब, फेस है तो चेक कर लो मेरा भाई, बहुत ही माशाल्लाह प्यारा फेस है। निक्के निक्के जनाब ये माशाल्लाह सेंगे, लंबे कान और उम्र माशाल्लाह 4.5 महीने, बहुत ही माशाल्लाह प्यारी चीज़ है जनाब। पहले नंबर से आ गया, बाकी एक एक करके सारे चेक करा देना माशाल्लाह जी। ये दूसरे नंबर से आ गया। उम्र इन्हों की मैक्सिमम जनाब 4, 4.5, 5 महीने, यानी कि माह रमज़ान दे इंशाल्लाह जनाब 2 दांत हो जाए, यानी कि महीना डेढ़ पहले इंशाल्लाह 2 दांत हो जाए जनाब। चौके छगे नहीं होते, 2 दांत ही इंशाल्लाह रासन। बाकी खट्टा मक्खी जी ना जनाब, चिट्टे ताल का बच्चा है, बहुत ही माशाल्लाह प्यारा। ये जनाब चेक कर लो माशाल्लाह जनाब, खट्टा मक्खी जी ना माशाल्लाह बहुत प्यारा फेस भी है जनाब, बहुत प्यारा गले मुँह वाला बच्चा है जनाब। ये आ गया दूसरे नंबर पर। तो बाकी जनाब तुम तीसरे नंबर का चेक करा देना। ये तीसरे नंबर से जनाब आ गया। कोई भाई हाथ लाना चाहता जनाब, अजमल गोट फार्म हासिलपुर, तहसील साड़ी हासिलपुर, ज़िला सानू बहावलपुर लगता है जनाब। हैड सलाम डेरा आते मेरा भाई तसल्ली ना चेक करके भी खरीद सकते हैं। बाकी कार्गो आल पाकिस्तान से जेड़े शहर से आखसो इंशाल्लाह पूरी जिम्मेवारी नाल जनाब कार्गो हो जाए। बाकी जनाब ये आ गया माशाल्लाह तीसरे नंबर से। ये चौथे तो माशाल्लाह जनाब ये आ गया। ये भी माशाल्लाह तकरीबन जनाब 4, 4.5 महीने का बच्चा है। बाकी क्वालिटी माशाल्लाह चेक करो, बहुत माशाल्लाह प्यारी क्वालिटी मेरा भाई, बहुत प्यारी गला फेस माशाल्लाह। वक्ती तौर चीज़ा छोटियां लेकिन नस्ली माशाल्लाह बड़े इंशाल्लाह। आने वाले वक्त बकरे बकरे बड़े बन सन माशाल्लाह। इसका फेस चेक करो मेरा भाई, गले फेस वाले बच्चे जनाब, लंबे कान, खूबसूरत चीज़ है माशाल्लाह, नस्ली ख़ानदान। ये जनाब आ गया 5वें नंबर पर। ये भी माशाल्लाह तकरीबन 4.5 महीने का बच्चा जनाब, चेक कर लो। खट्टे मक्खी जिन्हें मदरसा मंडी के जनाब जो मशहूर बकरे जनाब, उन्हें माशाल्लाह चीज़ें जो है लंबाई चंगी, फेस माशाल्लाह चंगा, लंबे माशाल्लाह कान और क्वालिटी वाइज माशाल्लाह बहुत प्यारा। ये जनाब 5 नंबर पे आ गया। 6वें नंबर जनाब ये आ गया। यदि उम्र तकरीबन माशाल्लाह 6 महीने पे, यानी कि 6 महीने का चिट्टे ताल का बच्चा है माशाल्लाह, बहुत प्यारा चिट्टा शौक कलर है माशाल्लाह, बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है। बाकी जनाब कान तो थोड़ा खाईदा है, तो उन्हें सिर्फ मशहूर है। बाकी लंबाई कलर बहुत प्यारा है माशाल्लाह, कलर चेक कर लो, बहुत माशाल्लाह प्यारा कलर है सो। फेस भी माशाल्लाह बेहतरीन माशाल्लाह जी। बाकी जनाब आज भाई बिल्कुल मुनासिब और फाइनल रेट देना जनाब, बिल्कुल भाइयों से ऑफर है। जेड़ा भाई भी खरीद सी जनाब, ये तो 32,000 नहीं बल्कि 30,000 फाइनल आ गए। 30,000 नंबर स्क्रीन पर कॉल नंबर भी है, व्हाट्सएप भी है, रब्ता कर सकते हैं। अल्लाह हाफिज़।